जैसे कि आप देख पा रहे हैं हमें आखिरकार पानी मिल ही गया है। हम लोग अभी कोशिश करेंगे, पानी का बहाव तो बहुत ही तेज़ है, इसको पार करने की अभी पूरी कोशिश रहेगी। कैमरा मैन चलो आइए। और जैसे कि आप सुन पा रहे हैं ऊपर हमको स्थानीय लोग की आवाज़ आ रही है। चलो बढ़ो कैमरा मैन। हाय। और ये आप देख ही पा रहे होंगे कुछ स्थानीय निवासी हमको मिले हैं, उनको पूछ लेते हैं कैसा रहा उनका सफ़र। बताइए। बहुत हालत ख़राब हो गई, अभी तो और ऊपर तक जाना है। कुछ बताइए इसका आप। मतलब क्या हुआ? आप कुछ विवरण दीजिए इस ट्रैक के बारे में। मज़ा आ गया। चलिए हम अपना ट्रैक को कंटिन्यू करते हैं। तो आप सब देख ही सकते हैं हम ये लगभग 1 किलोमीटर की चढ़ाई पूरी हो चुकी है हमारी। जैसे कि आप देख ही रहे, सूर्य किरण आ ही गया है, तो अभी पहुंच जाएंगे हम लोग। आओ कहाँ है। और जैसे कि आप देख सकते हैं हम सही दिशा में बढ़ रहे हैं। आइए कैमरा में बढ़िए शुरू से। आइए देख सकते हैं हमको रोड मिल गया है। आओ कैमरा में आओ, लगता है हम लोग अपने मंजिल पे पहुंच गए हैं। और जैसे कि आप देख सकते हैं इतनी कड़ी मशक्क़त के बाद हम आखिरकार पहुंच गए मैन वर्सेस वाइल्ड।